तो दोस्तों स्वागत है आपका मेरे चैनल फायर और टेक्नोलॉजी में। तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने एमआई फ़ोन में रिंगटोन कैसे लगा सकते हो। ठीक है, तो सबसे पहले आपको यहाँ पे जाना है सेटिंग में। ठीक है, सेटिंग्स पे जाने के बाद आपको यहाँ पे नीचे ऐसे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद साउंड इस वाइब्रेशन में क्लिक करना है। वाइब्रेशन में क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको रिंगटोन, अलार्म रिंगटोन और नोटिफिकेशन रिंगटोन एंड इवेंट्स वाला इन सब ये सभी मिल जाएगा। इनमें से आप अगर आपको फ़ोन का रिंगटोन लगाना है तो रिंगटोन में क्लिक करना है, अलार्म को लगाना तो अलार्म पे, ऐसे ही। तो फिर सबसे पहले आपको थीम्स को नेक्स्ट कर देना है, फिर एग्री एंड उसके बाद रिंगटोन्स आ जाएगा। ठीक है, थीम्स में तो यहाँ पे प्री इंस्टॉल रिंगटोन्स पे आपको क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको बहुत सारे रिंगटोन मिल जाएंगे। अगर आपको अपने मोबाइल से लगाना है लोकल, जबकि मोबाइल में पहले से होगा जिसमें उसमें, तो उसके लिए आपको लोकल वाले पे क्लिक करना पड़ेगा, फिर आप वहाँ से लगा सकोगे। तो आप यहाँ पे आपको रिंगटोन मिल जाएगा, आप यहाँ पे चूज़ करके लगा सकते हो। अगर दोस्तों आपकी ये वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना दोस्तों। ठीक है, बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।